सुबह हो गई, इतनी पापा देर तक अभी तक सो सो के रहे कैसे हैं। करूं? रुको अभी बताती हूँ, ये लो। अरे बाप रे, ये क्या हो गया? तुमने ऐसा क्यों किया? इतनी देर तक कौन सोता है? सुबह जल्दी उठा करो। ठीक है बेटा, कल से मैं जल्दी उठूंगा। यार बहुत दर्द हुआ यार, मैं रोज रोज सब्जी खाकर तंग आ गया हूँ, मुझे नहीं खाना। आप बहुत नाटक करने लगे हो, चुपचाप खा लो। नहीं खाना, सब्जी सेहत के लिए अच्छी होती है, खा लो। मुझे फिश खानी है। अच्छा रुक जाओ, मैं फिश लाती हूँ, फिर आपको फिश खानी पड़ेगी। चलो मैं आ गई, ये लो फिश खा लो। बाप रे, ये क्या है? ये तो जिंदा मछली लेकर आई। पापा का ध्यान नहीं है, जल्दी से सीट बेल्ट खोल देती हूँ। अब नीचे जाओ। अरे बाप रे, मैं नीचे कैसे गिर गया? यार इस बच्ची का मैं